Huh. Hajj. Yeah, light it up. Bohemia. Pass that back. So what's up guys, की हाल चाल मेरे वीरां दा। So today we are going to the unboxing the Rode Mic 1010 है ते अज आपां यार मेरी इंग्लिश कुछ ज़्यादा नहीं हाई हो जा रही। इंग्लिश बाली सिरे कीती भी मैनूं इदां लगूगा इदों पहलां मैनूं कनेडा वाली ने चक के लै जाना होगा। ये इंग्लिश ओवरफ्लो हो जा रही है तो इदों पहलां सारा पूरी बिस्तर गोल कर दो पहले सालियां दा। अगे नूं छाई थोड़ी जिही मैनूं खुंडियां जी हो गए लगदियां ने हैं। तो मुंडा भी थोड़ा सुनखा हो गया लगा क्योंकि आप फिल्टर लाया वा। डोंट वरी। तो अज आप अनबॉक्स करांगे रोड माइक का। सो पिछली वीडियो से अपनी इंस्टाग्राम की थोड़ी जी टिप्स एंड ट्रिक बारे, तो अगली अपनी वीडियो होगी फेसबुक और मैसेंजर बारे टिप्स एंड ट्रिक थोड़ी मोटी दसांगे। तो थोड़ा थोड़ा जिहा जे आप ये बारे दसीए माइक के बारे। ये आस्ट्रेलिया का ब्रांड आ तो हैनरी फ्रीडमैन एंड पीटर फ्रीडमैन। तो ये इन्हों के ओनर ने 1967 के इन्होंने इन्वेंट की सी एक इलैक्ट्रॉनिक डिवाइस बनाती सी कंपनी। तो कम से कम नहीं 350 तो उपर इन्होंने कोल वर्कर काम करते हैं। तुसीं कहोगे कि हाँ भी असीं यही चीज़ तो लेना, जनरल नॉलेज है क्योंकि सारे इस वक्त ये माइक नूं सारे व्लॉगर वगैरह सारे जिन्ने भी यूट्यूबर्स ने सारे इन्हीं वरत रहे हैं। इन्ना ज़्यादा इन्हें अपनी यानी कि पब्लिसिटी अपनी इन्नी मार्केटिंग की है। ठीक है, थोड़ा मोटा कोई बंदा पुछ लैंदा हुंदा कौन ओनर आ, दिमाग च रहनी चाहिए गल। तो पिछली वीडियो सी अपनी इंस्टाग्राम की टिप्स ते अपनी हुण आई हैगी आप अनबॉक्स करांगे रोड माइक। दैन आफ्टर आप फेसबुक की थोड़ी टिप एंड ट्रिक्स दसांगे फेसबुक और मैसेंजर बारे। तो थोड़ा टाइम ना बर्बाद कर दईए, ना आप ज़्यादा जबड़ियाँ मारते हुई तो आप अगे वधीए। तो खुदा हाफिज़ ते आदाब।